औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, अशरफ आसमी एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन इकराम, लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़नल बेंच का फ़ैसला। इस बेंच में ऑनरेबल जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब, ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस मोहम्मद साजिद महमूद सेठी साहब हैं। अब इस केस के फैक्ट्स क्या हैं जी? थ्रू इंस्टेंट अपील, appellant has availed show cause notice regarding initiation of proceeding under Section 12 of the Punjab Civil Servants Act 1974. Notification dated 2/6/2015, whereby appellant was retired from service and order all issued by respondent dismissing his representation. इसमें जनाब किया ये क्या है कि ये जो साहब हैं इनको रिटायरमेंट के बाद जो है वो शो काज नोटिस एक आया। एपेलेंट जो है वो रिटायर हो चुका है सर्विस से 15/7/2015 को, ठीक है जी। और एक शो काज नोटिस 20/9/2014 का पड़ा हुआ है। इसके केस के फैक्ट्स पढ़ते हैं हम। ब्रीफ फैक्ट्स ऑफ द केस आर दैट एपेलेंट वाज अपॉइंटेड एज सिविल जज ऑन 29/5/1998। ये सिविल जज भर्ती हुए 1998 में 29/5 को। was confirmed in service and remained posted at different stations in पंजाब। ये कन्फर्म जज हो गए, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में ये तैनात रहे। अशोक काज नोटिस dated 20/9/2014 was issued to appellant with the allegation that he earned adverse remarks in the PERs for periods from 1/1/2007 to 31/12/2007। ये डेटें दी हैं 2/5/2011। मुख्तलिफ औकात में इसके ख़िलाफ़ एडवर्स रिमार्क्स आए। He was liable to be retired under Section 12 of the PCSA 1974, keeping in view the verdict of Honorable Apex Court Wide Order dated 9/6/1990, 12/12/2005 and 4/4/2006, passed in CPLA 549 of 1986, titled Said Afzal Agrawal एक्स सिविल जज वर्सेस लाहौर हाई कोर्ट अदर्स। ये जनाब उन्होंने रेफरेंस दी हैं। एपिलेंट फाइल्ड रिटन रिप्लाई टू द शो काज नोटिस विच वाज फाउंड अनसेटिस्फैक्ट्री एंड कॉन्सिक्वेंटली ही वाज रिटायर्ड फ्राम सर्विस बाय इन्वोकिंग प्रोविजन ऑफ सेक्शन 12 ऑफ द PCSA 1974 वाइड नोटिफिकेशन डेटेड 2/6/2015। फीलिंग अग्रीव्ड, एपिलेंट फाइल्ड रिप्रेजेंटेशन विच वाज डिसमिस वाइड ऑर्डर 15/7/2015। क्योंकि जनाब इसको सेक्शन 12 के तहत इसको रिटायर कर दिया गया जज साहब को। उसने इसके ख़िलाफ़ जो है अपील दायर की 15/7/2015 को। 2/6/2015 को इसको रिटायर कर दिया। द एपिलेंट सबमिट्स दैट एडवर्स रिमार्क्स पास इन PERs in question are result of personal grudge, personality clash, unfairness and biasness of the learner reporting officer and not supported by any evidence। मगर जनाब मेरे ख़िलाफ़ जो शो का जो दिया गया है ये इसकी वजह ये है कि मेरे साथ पर्सनल क्लैश थे रिपोर्टिंग ऑफिसर के, मेरे साथ बायस था। ये भी कहा गया ही एड्स दैट स्पेशल रिपोर्ट्स डेटेड 11/10/2011, 10/11/2011 एंड 20/1/2012 फर्निश्ड बाय कंसर्न डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शो एपिलेंट्स वर्क कंडक्ट एंड इंटीग्रिटी एज सेटिस्फैक्ट्री। ये अपनी उन्होंने कहा अपील में कि जनाब इन डेट्स में जो हमारे डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज थे उन्होंने मेरे मतलब जो रिमार्क्स दिए उससे ज़ाहिर होता है मेरे काम का, मेरी इंटेग्रिटी का, सेटिस्फेक्शन का पता चलता है।
तो जनाब वो सिविल जज साहब जिनको रिटायर किया था उन्होंने मजीद कहा, ही फर्दर सबमिट डैट हिज रिप्रेजेंटेशन अगेंस्ट एडवर्स रिमार्क्स वर नॉट डिसाइडेड डिस्पाइट रिपीटेड पर्सनल हियरिंग। उन्होंने कहा जनाब उसने जो रिप्रेजेंटेशन दी थी एडवर्स रिमार्क्स के ख़िलाफ़ जो उसके मतलब लिखे गए थे, कई दफ़ा वो रिप्रेजेंटेशन उसने दी, लेकिन पर्सनल हियरिंग भी उसने की, लेकिन उनको डिसाइड नहीं किया गया। However, fate of show cause notice has been decided only after one personal hearing without conducting any detailed disciplinary proceedings transgressing all norms of justice। उन्होंने कहा जनाब सिर्फ एक पर्सनल हेयरिंग के बाद बाकी मामलात को, बाकी हालात वाक़ियात को पसे पुश डालते हुए शोकाज नोटिस की एक पर्सनल हेयरिंग के बाद उसको डिसाइड कर दिया गया। Appellants contend that his service was less than the threshold of 20 years provided in section 12, hence the proceedings are null and void। उसका कहना था जी एपिलेंट का कि उसकी जो सर्विस थी वो 20 साल से कम थी, इसलिए वो सेक्शन 12 जो है सिविल सर्वेंट्स का रूल्स का उसके एम्बेट में नहीं आता। द प्रोसीडिंग्स आर नल एंड वाइड, इसलिए ये प्रोसीडिंग जो की गई उसको रिटायर किया गया उसे नल एंड वाइड किया जाए। इन द एंड ही सबमिट दैट इम्प्यूंग शो काज नोटिस नोटिफिकेशन एंड ऑर्डर आर अनसस्टेनेबल इन द आइज ऑफ लॉ। उसने कहा जनाब मैं ए जड़ियाँ गल्लां मेरे नाल कीतियां गईयां ने, इट्स नॉट फेयर, ये सारा कुछ नोटिफिकेशन नोटिस सब गलत था। अब आगे चलते हैं जी। जो रिस्पोंडेंट्स के लीगल एडवाइज़र थे उन्होंने कहा कि जनाब एलिगेशन एंड डिरेगुलेटरी रिमार्क्स अगेंस्ट सीनियर जुडिशल ऑफिसर रिपोर्टिंग ऑफिसर्स आर विदाउट एनी प्रूफ दस आर नॉट लीगली मेंटेनेबल। उसने कहा जनाब इन्होंने जो उसके ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं सीनियर लीगल ऑफिसर पर वो कानूनी तौर पर मेंटेनेबल नहीं हैं, और ये भी कहा डैट tarnished record of appellate service suggests that he had not been performing his duty honestly, diligently and to the entire satisfaction of his superior। उसने नौकरी ईमानदारी के साथ बेहतरीन अंदाज में ये साहब नहीं करते रहे, सीनियर्स की यही राय थी। He further submitted that impugned notification of appellant's retirement was issued after meeting with all necessary legal and codal requirements। उन्होंने कहा तमाम कानूनी रिक्वायरमेंट्स और तमाम जो मामला थे उसको देखकर ही इसके ऊपर यह किया गया। अदालत कहती है जनाब एडमिटली एट द टाइम ऑफ इशुएंस ऑफ इम्प्यूंग शो काज नोटिस एपिलेंट हैड 16 ईयर्स 14 मंथ्स एंड 21 डेज सर्विस। उनका जनाब उसकी जो सर्विस थी वो 16 साल 4 माह और 21 दिन थी। एंड इशुएंस ऑफ इम्प्यूंग रिटायरमेंट, जब ये इसको रिटायरमेंट नोटिफिकेशन दिया, हिज टोटल सर्विस वाज 17 ईयर्स एंड 13 डेज। उसकी जो टोटल सर्विस बनती है 17 साल 3 दिन बनती है। द प्राइम क्वेश्चन फॉर डिटर्मिनेशन बाय दिस ट्रिब्यूनल इज डैट वेदर प्रोविजन ऑफ सेक्शन 12 ऑफ द PCSA 1974 स्पेसिफिकली सबसेक्शन 1 सबसेक्शन 1 हैड राइटली बीन इन्वोक्ड बाय द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, कि क्या ये दुरुस्त तौर पर सेक्शन 12 ऑफ PCSA 1974 इस्तेमाल किया गया। इस हवाले से ऑनरेबल कोर्ट ने सेक्शन 12 जो है रिटायरमेंट फ्रॉम सर्विस की बात की है, जिसमें लिखा ऑन सच डेट आफ्टर ही हैज़ कंप्लीटेड 20 ईयर्स ऑफ सर्विस। इसी तरह बाकी भी पॉइंट्स हैं, ये लॉ है। इट इज़ एविडेंटली क्लियर फ्रॉम द फोर रेफर्ड प्रोविजन दैट द प्री रेक्विजिट दैट इज I civil servant must have completed 20 years of service at his credit for pension or other retirement benefit। 1 जो इसका है सबसेक्शन, उसमें यह कहा गया कि पहली बात यह कि 20 साल बंदे की सर्विस होनी चाहिए सिविल सर्वेंट की, तब उसको रिटायरमेंट बेनिफिट पेंशन मिल सकती है। दूसरा पॉइंट यह कि एग्जिस्टेंस ऑफ एलिमेंट ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट हो। नंबर तीसरा यह प्रोविजन ऑफ ग्राउंड्स फॉर टेकिंग सच एक्शन, उसको के ख़िलाफ़ ये एक्शन लेने के उसे रिटायर किया जा रहा है वो भी हो, और ये भी हो कि इससे पब्लिक का इंटरेस्ट वाबस्ता यही है कि इसको नौकरी से फारिग किया जाए।
चौथा ये जनाब, रीजनेबल अपॉर्चुनिटी ऑफ शोइंग काज अगेंस्ट द प्रपोज एक्शन। मगर जनाब ये रीज़नेबल अपॉर्चुनिटी दें कि वो अपने इस शो काज का नोटिस का जवाब दे कि उसे क्यों निकाला जा रहा है। मस्ट को एग्जिस्ट फॉर इन्वोकिंग सेड प्रोविजन, ये सारी चीज़ें सेक्शन 12 जो है PCSA उसको इन्वोक करने के लिए ज़रूरी हैं। द लेजिस्लेटर हैज़ टेकन केयर ऑफ incorporating all legal and constitutional safeguards in aforesaid provision so as to ensure that the civil servant could be safe and secure from any unilateral, malified and unlawful retrenchment। जो कानून बनाने वाले हैं, कानून साज हैं, उन्होंने ये बातें सारी ज़हन इसलिए रखी इस कानून को बनाते वक्त कि जो सिविल सर्वेंट है उसको सेफ़ किया जाए, सिक्योर किया जाए किसी एक बंदे की बददियानती से या उसके गैर कानूनी उसको निकाले जाने से। द ऑब्जेक्ट ऑफ सेक्शन 12 इज़ टू डेवलप एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन एंड अचीव गुड गवर्नेंस इन द सिविल सर्विस। सेक्शन 12 जो है उसका मकसद यही है कि बेहतर जो है वो गवर्नेंस सिविल सर्विस में हो। A civil servant who has served a considerable length of 20 years with a minimum level of efficiency loses legitimate expectancy to perform better in future and only want to stay with the sort of performance which may be in his her interest but certainly not in। सेक्शन जो 12 है पंजाब सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 का, इसके तहत जो एक्शन लिया जाता है वो यही होता है कि किसी बंदे के ऊपर कलंक का टीका ना लगे, ठीक है जी। और एज रिट्रेंचमेंट इन टर्म्स ऑफ फॉर्मर प्रोविजन 1973 वाली विदाउट एनी स्टिग्मा वेयर एज कंपल्सरी रिटायरमेंट अंडर लेटर प्रोविजन इज पनिशमेंट। यानी कि अगर 74 के तहत है तो वो यही है कि बगैर किसी कलंक का टीका लगे उसे रिटायर कर दिया जाए, और जो दूसरा एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल 1973 का सेक्शन 4B(2) है उसमें उसे पनिशमेंट समझा जाता है। तो इस हवाले से ऑनरेबल हाई कोर्ट ने 2003 SCMR 1804, 2004 PLC CS 707, 2006 SMER 978 का हवाला दिया। As discussed in opening lines of para 6, first condition of completion of 20-year service was not satisfied. Thus, impugned retirement notification could not have been issued. Beside commencing on remaining condition, respondent, while submitting reply to para number 25 of appeal regarding non-fulfillment of section 12(1), simply stated that the ground 25 is incorrect and is denied. During arguments, learned legal advisor for respondent as well as learned assistant advocate general could not dispute the legal as well as factual position of the matter. In these circumstances, there existed no valid justification to initiate and finalize proceeding under section 12। उन्होंने कहा जनाब ये सरकारी वकील, लीगल एडवाइज़र और असिस्टेंट एडवोकेट जनरल जो है ना वो वाज़े तौर पर अपनी बात से ये साबित नहीं कर सके कि इसकी कोई खामी थी। नीडलेस टू से डैट व्हेन initiation of proceeding under the provision of section 12 of the Punjab Civil Servant Act 1974 is illegal and without lawful authority। उनका जनाब ये जो एक्शन लिया गया था सेक्शन 12 पंजाब सिविल सर्वेंट एक्ट 1974 का, ये गैर कानूनी था और बगैर अथॉरिटी का था। इसलिए ऑनरेबल डबल बेंच लाहौर हाई कोर्ट ने अपील को अलाउ कर दिया और शोकाज नोटिस जो था और रिटायरमेंट नोटिफिकेशन जो था 2/6/2015 का और ऑर्डर डेटेड 15/7/2015 का इशूड बाय रिस्पोंडेंट्स आर सेट असाइड, उसको सेट असाइड कर दिया और इसको बहाल कर दिया। ये जनाब थी सिविल सर्वेंट की बहाली के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट की बड़ी अहम जजमेंट। ये जनाब नाज़रीन इकराम, इसमें मोहम्मद अनवर अली को बहाल कर दिया गया। मोहम्मद अनवर अली सिविल जज थे
और सिविल जज भी जो है वो सिविल सर्वेंट की डेफिनेशन में आता है। इसके साथ ही अशरफ आसमी एडवोकेट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।